So let's start with conjugate hyperbole. Hyperbola, if you see, तो hyperbola बनाने के लिए first we have to draw these asymptotes. और asymptotes के बाद vertex से this will be hyperbola. Another vertex से this would be hyperbola. The equation of this hyperbola was x square by a square minus y square by b square equal to 1. Then this part is called asymptote. And now I will draw another hyperbola with the same asymptote. This point is actually B and this point is B dash. So this was hyperbola and this is basically conjugate hyperbola. So this is hyperbola, asymptote and conjugate hyperbola. Now if you remember this point, these points were 0, B and 0, -B. जिसको मैं क्या बोलता था, टाइम पास वाला वर्टेक्स है, क्योंकि एक्चुअल वर्टेक्स तो ये था अपने स्टैंडर्ड हाइपरबोला का. इफ यू सी द रेड डॉट्स, तो जो एक्स एक्सिस पे है दैट वाज एक्चुअली आवर वर्टेक्स. ये वाई एक्सिस पे कोई कर्व था ही नहीं, तो उसको ऐसे टाइम पास वर्टेक्स बोलते थे. बट नाउ यू सी दैट कि दोस पॉइंट्स आर एक्चुअली वर्टाइसेस ऑफ मेन वर्टाइसेस ऑफ कॉन्जुगेट हाइपरबोला. ऑल्सो इफ यू रिमेंबर ये वाली जो लाइन है, this line was called conjugate axis. क्यों? क्योंकि ये conjugate axis का main axis. So this was called conjugate axis. And just to remind you, this horizontal axis was called transverse axis. So now let's go to equations. So hyperbola का equation था x square by y a square minus y square by b square minus 1 equal to 0 लिख देता हूं मैं, चलेगा? इक्वल टू 1 था तो माइनस 1 आ गया. एसिम्प्टोट का इक्वेशन होता है एक्स स्क्वायर बाय ए स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर बाय बी स्क्वायर इक्वल टू 0. और कॉन्जुगेट हाइपरबोला का इक्वेशन होगा एक्स स्क्वायर बाय वाई स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर बाय बी स्क्वायर इक्वल टू माइनस 1, मतलब इधर आया तो प्लस 1 इक्वल टू 0. तो हाइपरबोला का इक्वेशन क्या था, एक्स स्क्वायर बाय ए स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर बाय बी स्क्वायर इक्वल टू 1. हाइपरबोला का एसिम्प्टोट क्या था, एक्स स्क्वायर बाय ए स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर बाय बी स्क्वायर इक्वल टू 0. और कॉन्जुगेट हाइपरबोला क्या हुआ, एक्स स्क्वायर बाय ए स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर बाय बी स्क्वायर इक्वल टू माइनस 1. सो व्हाट यू सी दैट कि जो कॉन्जुगेट हाइपरबोला है, हाइपर असिम्प्टोट है, वो हाइपरबोला है. अगर ध्यान से देखोगे तो यू विल सी दैट कि सी में से 0, 1 सबट्रैक्ट किया तो ए आया, और ए में से 1 सबट्रैक्ट किया है तो एच आया है. मतलब दे आर इन ए पी. देखो इसमें से 1 सबट्रैक्ट कर दोगे इतना ही बचेगा, और फिर 1 वापस से सबट्रैक्ट किया तो माइनस 1 आ जाएगा. सो व्हाट वी सी दैट कि जो C, A और H हैं, they themselves are in AP. मतलब A क्या होगा, C plus H by 2. मतलब 2A equal to C plus H. Now this is not very useful for this standard hyperbola, क्योंकि हमें सीधा सीधा equation पता है. But अगर general hyperbola हुआ, like let me show you, we have done one question. This. To see. Here we solved the value, finding we found the equation of asymptote using this delta. Chalo delta se jara value find karne ka try karte. So if I expand, you know that this is not simple determinant, this is box. So box ko kaise calculate karte the, rows ko multiply, matlab 6 lambda plus 15 by 2 rows ko add karte the. कॉलम्स को सबट्रैक्ट करेंगे तो माइनस 9 बाय 2 माइनस 3
and minus 25 lambda. That will give me 25 and 6 will give me 19 lambda equal to 15 minus 3 is 12. 12 minus 4.5, 12 minus 9.5, that is 15 by 2. So comes out to be lambda ka value 15 by 38. Bahut ganda answer aa raha hai, but let's take it. So lambda ka value jo hume mila, that is 15 by 38. So this is hyperbola, this is asymptote. What would be conjugate hyperbola of this? That will be, look, same, 2x square, 3y square, 10xy, let me clean this up, plus 2x minus 3y. ये पूरा पार्ट सेम होगा तीनों जगह, क्योंकि अगर तीनों नंबर AP में है तो वो सेम भी हो सकते हैं. Now we have to just think about these numbers should also be AP, and that will give me 2 times 15 by 38 should be 1 plus जो भी हम नया introduce करने वाले हैं या mu वो वाला है, and that will give me 15 by 19 minus 1 is minus 4 by 19. So this is minus 4 by 19 will be the conjugate hyperbola. So hyperbola अगर आपको पता है तो आप asymptote find कर सकते हैं. कैसे? By using the same expression, all everything same except the constant. Constant को lambda लिख देंगे. और lambda का value कैसे find करते हैं? By assuming, by knowing, by using the fact that asymptotes in this case are lies. Circular asymptote भी होते हैं, तो don't worry about that. In this case, we are having linear asymptotes. दो intersecting lines है, तो delta equal to zero से मिल जाएगा. और जब आपको asymptote मिल गया, तो we can find the conjugate hyperbola using the asymptote is basically arithmetic. तो जो variable वाले term है, if you see yellow background वाले, वो तो same to same रहने वाले, उस पे कोई change नहीं आने वाला है. सिर्फ आपको constant पे focus करना है, वहाँ पे AP का concept आ जाना चाहिए. That's it. So let's go back. So this is your conjugate hyperbola. So conjugate hyperbola में हमें बाकी वापस से सारी चीजें calculate करनी पड़ेंगी. So let me remove that original hyperbola and we are only left with this conjugate hyperbola. So if you are looking at the diagram, let me draw this again. दोबारा बना लेते हैं. So this is y axis, x axis, asymptote. This is your conjugate hyperbola, whose equation will be x square by a square minus y square by b square equal to minus 1. अब इसके सारे पैरामीटर्स हमें लिखने पड़ेंगे. क्या क्या? पहले a, b और e फाइंड करने के बाद सेंटर, फोकस, डायरेक्ट्रिक्स, एक्सिस, एक्सिस में ट्रांसवर्स और कॉन्जुगेट, फिर लैटिस रेक्टम, एंड्स ऑफ लैटिस रेक्टम, लेंथ ऑफ लैटिस रेक्टम, देन व्हाट, क्या बचा? एक्सिस हो गया, asymptotes, what else, जो भी ठीक है कुछ बचा होगा तो वो कर लेंगे. तो now you try to recall ellipse. Ellipse में x square by a square plus y square by b square equal to 1 था. There were two cases, या तो a greater than b होगा या a less than b होगा. जब a greater than b था तुमने सारी चीजें calculate करी. जब a less than b था तुमने कुछ changes किए थे parameters में. क्या change किया था? If you remember, तो we interchange x and y and we interchange a and b. x और y को interchange करते थे, a और b को interchange करते थे, तो a greater than b का result b greater than a में convert हो जाता था. अब hyperbola में तो a greater than b less than b का concept ही नहीं है, कुछ भी हो सकता है.
तो यहाँ पे एक्चुअली वो कॉन्सेप्ट मैच करता है हाइपरबोला और कॉन्जुगेट हाइपरबोला। ज्योमेट्रिकली अगर आप देखोगे तो वैसा ही है, वहां पे एलिप्स ऐसा था और दूसरा वाला एलिप्स ऐसा था। यहाँ भी देखोगे तो मेन हाइपरबोला ऐसा है, कॉन्जुगेट हाइपरबोला वर्टिकल जैसा दिख रहा है, तो सिमिलैरिटी है। सो इफ यू रिमेंबर व्हाट वी यूज्ड टू डू, टेल मी अगेन, इंटरचेंज एक्स एंड वाई, इंटरचेंज ए एंड बी, सेम ऑपरेशन हम यहाँ करने वाले। अब ए सेम है, बी सेम है, ई का फॉर्मूला वहां होता था 1 + b² / a² हाइपरबोला। सो कॉन्जुगेट हाइपरबोला में क्या हो जाएगा, वी विल इंटरचेंज ए एंड बी एंड आई विल गेट a² / b². सेंटर वहां भी ओरिजिन था और यहां भी ओरिजिन रहेगा। फोकस वहां प्लस माइनस ए कॉमा जीरो था। Now, if I interchange x and y, I will get 0, plus minus a. And then when I interchange a and b, I will get 0, plus minus b. You can rewind and see. At every step, कोई भी statement है, वो actually live class is different. Video lecture is basically, every time you have to pause, rewind, listen again, दो बार तीन बार सुनो और उसको समझते जाओ, एंड कीप मेकिंग योर ओन नोट्स, दैट विल बी बेनिफिशियल। वो नहीं करते हैं तो सिर्फ जस्ट अ फॉर्मेलिटी, रिविजन तो करने बैठे नहीं आप। इफ यू आर ट्राइंग टू लर्न समथिंग, देन लर्न प्रॉपरली, मेक योर नोट्स, गेट योर नोटबुक, गेट योर पेपर। डायरेक्ट्रिक्स था x इक्वल टू प्लस माइनस ए बाई ई। अब मैं x और y को इंटरचेंज करूंगा तो आई विल गेट y इक्वल टू प्लस माइनस ए बाई, और जब a और b को इंटरचेंज करूंगा तो आई विल गेट y इक्वल्स टू b बाई, और प्लस माइनस तो हमें लगाना ही है। सो दिस विल बिकम डायरेक्ट्रिक्स। एक्सिस ट्रांसवर्स वाला क्या था, y इक्वल टू जीरो। अब जब चेंज करेंगे x और y तो क्या मिल जाएगा, x इक्वल टू जीरो। a और b है नहीं तो चेंज करने की जरूरत नहीं है। हालांकि इसका लेंथ होता था 2a, इंटरचेंज करेंगे तो लेंथ हो जाएगा 2b। और कॉन्जुगेट एक्सिस का इक्वेशन होता था x इक्वल टू जीरो, अभी हो जाएगा y इक्वल टू जीरो। लेंथ होता था 2b, अभी हो जाएगा 2a। लैटिस रेक्टम की बात करते हैं, लैटिस रेक्टम था x इक्वल टू प्लस माइनस a बाय प्लस माइनस ae। यहां क्या हो जाएगा, जब x और y को इंटरचेंज करोगे ये x की जगह y आ जाए, और जब a और b को इंटरचेंज करोगे तो a की जगह b आ जाएगा। सो फाइनली वी आर गेटिंग y इक्वल टू प्लस माइनस b इज योर लैटिस रेक्टम। अब एंड्स ऑफ लैटिस रेक्टम बोलेंगे तो वो क्या हुआ करता था, प्लस माइनस ae कॉमा प्लस माइनस b² / a। नाउ इफ आई इंटरचेंज x एंड y, what do I get is plus minus b² / a comma plus minus a। अब a और b को इंटरचेंज करेंगे तो I will get plus minus a² / b comma plus minus b। अब लेंथ की बात करते हैं, तो लेंथ ऑफ लैटिस रेक्टम क्या हुआ करता था, लेंथ ऑफ लैटिस रेक्टम था 2b² / a, ये क्या हो जाएगा 2a² / b। हाइपरटेन्यूस याद करो, हाइपरटेन्यूस क्या हो, सॉरी एसिम्प्टोट याद करो, एसिम्प्टोट क्या होगा, x by a plus minus y by b equal to zero। अगर मैं इंटरचेंज करता हूं x और y, तो ये y हो जाएगा, ये x हो जाएगा। फिर a और b इंटरचेंज करूंगा तो ये b हो जाएगा, ये a हो जाएगा। इफ यू सी इफेक्टिवली वी आर गेटिंग द सेम थिंग, x by a plus minus y by b equal to zero, मतलब एसिम्प्टोट में कोई चेंज नहीं आया, और वो क्लियर भी है। देखो डायग्राम, हाइपरबोला हो या कॉन्जुगेट हाइपरबोला हो, दोनों का एसिम्प्टोट तो सेम है, सो देयर विल बी नो चेंज इन एसिम्प्टोट। दिस इज अबाउट योर कॉन्जुगेट हाइपरबोला। एक पार्ट ये था और दूसरा पार्ट ये है। टू स्क्रीन में वी हैव कवर्ड द कॉन्जुगेट हाइपरबोला। ना डायग्राम में भी देख लो जरा, सबसे पहले सेंटर वो यहां आ गया, फोकस 0, + -b, देखो y एक्सिस पे पॉइंट आया। डायरेक्ट्रिक्स की बात करोगे तो b / e आएगा y इक्वल टू,
तो ये इधर आ गया और ये इधर आ गया, ये हो गया डायरेक्ट्रिक्स, ये हो गया फोकस। फिर एक्सिस x इक्वल टू जीरो मतलब y एक्सिस, ये प्रिंसिपल हो गया, मेजर हो गया, ट्रांसवर्स हो गया, और ये वाला उसका कॉन्जुगेट हो गया y इक्वल टू जीरो लेंथ 2a। अब ये 2a लेंथ किसको बोलते हैं वो आपको यहाँ पे दिखेगा, ये वाले लेंथ एक्चुअली 2a है जो कि इस डायग्राम में इनविजिबल। एंड्स ऑफ लैटिस रेक्टम, पहले लैटिस रेक्टम तो देखें, तो दिस लाइन इज कॉल्ड लैटिस रेक्टम। देखो y इक्वल टू be एंड y इक्वल टू माइनस b। नाउ इफ यू सी, तो वी हैव 1, 2, 3, 4 एंड्स ऑफ लैटिस रेक्टम, दीज आर एंड्स ऑफ लैटिस रेक्टम, प्लस माइनस ए स्क्वायर बाय बी कॉमा प्लस माइनस बी, और लेंथ लेंथ हो जाएगा दिस पार्ट, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर बी और ए स्क्वायर बी 2a स्क्वायर बाय बी। एसिम्प्टोट इज सिंपल, दीज लाइंस आर बेसिकली एसिम्प्टोट्स, उसका इक्वेशन ये दिया हुआ है, सो एवरीथिंग इज कवर्ड। नाउ नाउ कम्स द बेस्ट पार्ट, दैट इज पैरामेट्रिक पॉइंट। व्हाट वुड बी द पैरामेट्रिक पॉइंट? पैरामेट्रिक पॉइंट में देखना, अच्छा एक चीज और देखना ऊपर जरा, सबसे ऊपर टॉप में, कई बार कई जगह आप देखेंगे तो y स्क्वायर बाय b स्क्वायर अपॉन x स्क्वायर बाय a स्क्वायर इक्वल टू 1 भी लिखा हुआ मिलेगा। सो यू हैव टू बी वेरी कॉशियस अबाउट दिस थिंग कि क्या लिखा हुआ है, हाइपरबोला है या फिर कॉन्जुगेट हाइपरबोला है। आपको सीधा सीधा इक्वल टू 1 दिखेगा तो आप सिंपल मत मान लेना, यू हैव टू सी कि x स्क्वायर माइनस y स्क्वायर है या y स्क्वायर माइनस y x स्क्वायर। If you see this, what you will, you can say कि this is your sec square theta up right corner and this is your tan square theta. So y square by b square अगर sec square है तो y square will be b square sec square, तो ये b sec theta हो गया और x will be a tan theta. Story वही है, simple point क्या था, a sec theta b tan theta. अगर मैं इंटरचेंज करूंगा तो ये हो जाएगा b tan theta कॉमा a sec theta, जब a और b इंटरचेंज करूंगा तो b will become a will become b, तो I will get a tan theta कॉमा b sec theta. So है वही, nothing different, but मैंने पहले डायरेक्टली बता दिया था इसलिए आपको एक बार डिटेल में बता दिया। So this is your parametric point. इसके बाद वो स्टोरी थी कि भाई पोजीशन ऑफ पॉइंट इनसाइड आउटसाइड, अब इनसाइड आउटसाइड तो थे नहीं, बाकी का स्टोरी सेम है, यहाँ पे लेस देन जीरो होगा और यहाँ पे एस वन ग्रेटर देन जीरो होगा, सो इट गोज विदाउट सेइंग कि भाई सेम ही हुआ। फिर हाइपरबोला और लाइन की बात आती थी, हाइपरबोला और लाइन में क्या होगा, फिर वो स्टोरी आ जाएगी क्या कि भाई जो स्लो फॉर्म है वो स्पेसिफिकली उसके लिए था। अगर आपको स्लो फॉर्म लिखना है कॉन्जुगेट के लिए तो वी हैव टू डू दो चेंजेस, चेंजेस में x और y को इंटरचेंज करते थे, साथ में a और b भी इंटरचेंज करते थे, बट प्रॉब्लम ये हो जाएगा कि इस केस में जो स्लोप है वो m नहीं रह जाएगा। इसका स्लोप क्या है, इसका स्लोप है 1/m, इसलिए वी डू नॉट यूज दिस स्लो फॉर्म, we basically avoid this. हाँ, point form is always true. वो तो हर कोने के लिए true होता है. So doesn't make any difference. और parametric form वो आप easily find कर सकते हैं. क्योंकि अब क्या हो जाएगा? So equation है x square by a square minus y square by b square equal to minus one. और point parametric आपको दिया हुआ है. तो tangent का equation in parametric form will be x square की जगह x x1, y square की जगह y y1, minus 1 will remain minus 1. So that is x by a tan theta minus y by b sec theta equal to minus 1. So these things are not to be remembered. जस्ट पॉइंट फॉर्म तो आपको याद रहने वाला ही है, यू आर नॉट गोइंग टू फॉरगेट दैट, एंड सो वी कैन इजिली फाइंड द पैरामेट्रिक पॉइंट।
parametric tangent actually. So I think that's all about conjugate hyperbola. Thank you.